लाख रुपए लेकर निकला है सर। दो बदमाश दो मोटरसाइकिल पे है सर, उन्होंने पिस्तौल पे कन्वर्टी लगा के कन्वर्टी पे पिस्तौल लगा के 50 लाख रुपए लूटे हैं और उसने खूब विरोध किया है। विरोध करने के बावजूद भी चूंकि हथियारबंद थे और जेल फरार हो गए। परिवार ने उसको पीछा किया, जब सूचना नहीं मिली है तो इस तरह की मेरी घटना हो गई है। 50 लाख रुपए मेरे से लूट के ले गए। कंट्रोल कार्रवाई करें।